बार बार अपमानित होने के बाद भी जो आपसे जुड़े रहे, आवश्यक नहीं कि वो निर्लज ही हो। कदाचित यह भी हो सकता है कि उसके जीवन में आपका स्थान उसके सम्मान से भी अधिक हो। मोहब्बत करो तो राधा कृष्ण के जैसी, जो अलग होकर भी एक दूसरे के दिल के पास थे। प्रभु कहते हैं, तू सोने से पहले सबको माफ करके सोया कर, मैं उठने से पहले तुझे माफ कर दूंगा। जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण का हो या राम। दोस्तों, प्रेम एक ऐसा फल है जो हर मौसम में पाया जाता है और जिसे हर कोई पा सकता है। गीता में लिखा है, निराश मत होना, कमजोर तेरा वक्त है तू नहीं। राधे राधे।